ये जो पहाड़ आप देख रहे हैं ना, वहाँ हम लोग को जाना है। तो चलो ले चलते हैं इस पहाड़ के ऊपर। कैसे जाएंगे ये मैं आपको दिखाने वाला हूँ। फाइनली मैं पहुँच गया। पहुँचा नहीं हूँ, इसके नीचे है। तो चले ऊपर। जाने का रास्ता सीढ़ी है। तो आई डोंट नो। एक बार में 3 सीढ़ी था, आगे बता दूसरी। अब चढ़ते चढ़ते थक गए। ये देखो कहाँ चला गया। शॉर्टकट पकड़ता है। Oh my God, this is very large, very large. फाइनली मैं पहुंच गया पहाड़ के ऊपर। ये रहा पहाड़ से हजारीबाग का दृश्य। कहाँ रखा ड्रोन? नहीं पकड़ रहा है पहाड़ियों पे। ठीक है। चल कितनी नया क्लास करते हम लोग अभी पहाड़ के ऊपर है। इतना ऊपर है कि मैं बता नहीं सकता, लेकिन इतना बता सकता हूँ कि हजारीबाग का पूरा दृश्य देखा जा सकता है। हवाएं तेज चल रही है, इतना तेज चल रही है हमें ठंड की अनुभूति हो रही है।